हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बना रहे हैं गाजर का हलवा। तो उसके लिए हमें चाहिए 1.5 किलो गाजर लिया है हमने, जो यहाँ छिल के रख दिए है। मोरा मेवा लिया है हमने, वो भी छिल के रख दिया है। 3 कटोरी चीनी ली है। 1 कटोरी फ्रेश मलाई ली है हमने। इलायची पाउडर है आधा चम्मच। घी हमने लिया है 2 चम्मच। मलाई है इसलिए घी इसमें थोड़ा कम ही डाल देंगे हम। ड्राई फ्रूट लिया है इसमें हमने। तो चलिए अब हम घी को गर्म करते हैं। घी हमारा गर्म हो गया है, अब हम गाजर डाल देंगे। गाजर हमने डाल दिया है, अब हम इसको मिक्स कर लेंगे और इसको एकदम से अब हम सेक लेंगे। गैस को थोड़ा बढ़ा देंगे। अब हम इसको सेक लेंगे। देखिए इस तरह से हमने थोड़ा इसको सेक लिया है। अब हम मलाई डाल देंगे। ताकि मलाई इसमें भी एकदम से मिक्स हो जाए घी बनकर। देखिए इस तरह से हमारी मलाई एकदम से इसमें मिक्स हो गई है। देखिए अब हम और भी इसको पका लेंगे इसी तरह से। देखिए इस तरह से हमने सारे गाजर को पका लिया है। अब हम इसमें चीनी डाल देंगे। इसको अब हम मिक्स कर लेंगे। चीनी को अब हमने मिक्स कर लिया है। अब हम मेवा भी डाल देंगे। अब हम इसको भी एकदम से मिक्स कर लेंगे। अब हम मिक्स कर लेंगे एकदम से इसको। मेवा हमने मिक्स कर लिया है। अब और 10 मिनट तक इसको पकाएंगे। देखिए इस तरह से हमारा हलवा एकदम से तैयार हो गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और एक बाउल में निकाल लेंगे। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट डालेंगे। तो देखिए इस तरह से हमारा हलवा एकदम से तैयार हो गया है। आप भी घर पे ज़रूर ट्राई करना। बाय बाय।